विविपेरस एनिमल्स हम किसे कहते हैं? विविपेरस एनिमल्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जो बेबी को बर्थ देते हैं। बेबी को बर्थ देने वाले सभी एनिमल्स को हम विविपेरस एनिमल्स कहते हैं, जिनमें ह्यूमन भी होते हैं। हम जो ह्यूमन है वो अंडा नहीं देते, हम जो ह्यूमन होते हैं वो बेबी को बर्थ देते हैं। तो ये जो बर्थ देने की प्रोसीजर है, ऐसे एनिमल्स को हम कहते हैं विविपेरस एनिमल्स। जो डॉग है वो एक विविपेरस एनिमल्स है, काऊ है वो एक विविपेरस एनिमल्स है। इन शॉर्ट ऐसे जितने भी एनिमल्स की जो छोटे बच्चे को जन्म देते हैं, अंडा नहीं देते, छोटे बच्चे को जन्म देते हैं, ऐसे एनिमल्स को विविपेरस एनिमल्स कहते हैं।